एक ऐसा शेर जिसकी दहाड़ से दूसरे शेर तक कांप उठते। दरअसल मैं बात कर रहा हूँ इतिहास के सबसे पावरफुल लॉयन स्कारफेस की, जिसे अपने इलाके से इतना प्यार था कि इसके लिए वो अपनी जान भी दे सकता था। इसीलिए ही तो इसने अपने इलाके में आने वाले 130 शेरों से लड़ाई की, 400 हाइनास को मौत के घाट उतारा और 400 स्क्वायर किलोमीटर तक के एरिया में अकेले हुकूमत की। और जहाँ नॉर्मल शेर लीडर बनने के 2-3 सालों में कॉम्पिटिटर द्वारा मारे जाते हैं, वही स्कार ने लगातार 12 सालों तक राज किया। लेकिन 2012 में एंट्री हुई एक ऐसे अल्फा लॉयन की जो साइज में स्कार से बहुत बड़ा और ताकतवर था और स्कार की टेरिटरी छीनने आया था, जिसके बाद दोनों में भयंकर लड़ाई हुई और